ये छत्तीसगढ़ चित्रकूट है, वाटरफॉल है। ये बहुत सुंदर, बहुत अच्छा। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ थोड़ा सा। हम लोग अभी छुट्टियाँ चल रही है बच्चों के, तो घूमने आए हैं। अभी गर्मी चल रही है तो इसीलिए थोड़ा सा पानी कम है। अगर आप लोग घूमना चाहते हो तो थोड़ा सा बारिश की मौसम में, जैसे मानसून में आए तो बहुत अच्छा पानी मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा गंदा मिलेगा। तब यहाँ पे बोटिंग नहीं मिलेगी। हमने बोटिंग भी किया है, उसकी भी मैं वीडियो डालूँगी। आपको नेक्स्ट वीडियो मेरा बोटिंग का होगा, आप ज़रूर देखिएगा।